प्यारे बच्चों देखो स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप। स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप को हिंदी में स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप कहते हैं। यह मीठा और स्वादिष्ट होता है। ये है स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो ऑरेंज लॉलीपॉप। ऑरेंज लॉलीपॉप को हिंदी में ऑरेंज लॉलीपॉप कहते हैं। इसमें संतरे का स्वाद होता है। ये है ऑरेंज लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो मैंगो लॉलीपॉप। मैंगो लॉलीपॉप को हिंदी में आम लॉलीपॉप कहते हैं। ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। ये है आम लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो चॉकलेट लॉलीपॉप। चॉकलेट लॉलीपॉप को हिंदी में चॉकलेट लॉलीपॉप कहते हैं। ये मीठा और मजेदार होता है। लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो कोला लॉलीपॉप। कोला लॉलीपॉप को हिंदी में कोला लॉलीपॉप कहते हैं। इसमें कोल्ड ड्रिंक जैसा स्वाद होता है। ये है कोला लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो रेनबो लॉलीपॉप। रेनबो लॉलीपॉप को हिंदी में रेनबो लॉलीपॉप कहते हैं। ये रंग बिरंगा होता है। ये है रेनबो लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो हार्ट शेप लॉलीपॉप। हार्ट शेप लॉलीपॉप को हिंदी में दिल आकार लॉलीपॉप कहते हैं। ये बहुत प्यारा लगता है। ये है दिल आकार लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो स्पाइरल लॉलीपॉप। स्पाइरल लॉलीपॉप को हिंदी में घुमावदार लॉलीपॉप कहते हैं। यह गोल गोल डिजाइन का होता है। ये है घुमावदार लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो कैंडी लॉलीपॉप। कैंडी लॉलीपॉप को हिंदी में कैंडी लॉलीपॉप कहते हैं। ये मीठा और चटपटा होता है। ये है कैंडी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो जेली लॉलीपॉप। जेली लॉलीपॉप को हिंदी में जेली लॉलीपॉप कहते हैं। यह नरम और स्वादिष्ट होता है। ये है जेली लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो मिल्क लॉलीपॉप। मिल्क लॉलीपॉप को हिंदी में मिल्क लॉलीपॉप कहते हैं। ये क्रीमी स्वाद देता है। ये है मिल्क लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो पाइनएप्पल लॉलीपॉप। पाइनएप्पल लॉलीपॉप को हिंदी में अनानास लॉलीपॉप कहते हैं। इसमें खट्टा मीठा स्वाद होता है। ये है अनानास लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो लेमन लॉलीपॉप। लेमन लॉलीपॉप को हिंदी में नींबू लॉलीपॉप कहते हैं। ये खट्टा और मजेदार होता है। ये है नींबू लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो ग्रेप लॉलीपॉप। ग्रेप लॉलीपॉप को हिंदी में अंगूर लॉलीपॉप कहते हैं। यह मीठा और स्वादिष्ट होता है। ये है अंगूर लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो एप्पल लॉलीपॉप। एप्पल लॉलीपॉप को हिंदी में सेब लॉलीपॉप कहते हैं। यह बच्चों को बहुत पसंद आता है। ये है सेब लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो वाटरमेलन लॉलीपॉप। वाटरमेलन लॉलीपॉप को हिंदी में तरबूज लॉलीपॉप कहते हैं। ये ठंडा और मीठा लगता है। लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो बबल गम लॉलीपॉप। बबल गम लॉलीपॉप को हिंदी में बबल गम लॉलीपॉप कहते हैं। ये चबाने में मजेदार होता है। ये है बबल गम लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो टॉफी लॉलीपॉप। टॉफी लॉलीपॉप को हिंदी में टॉफी लॉलीपॉप कहते हैं। ये बहुत मीठा होता है। ये है टॉफी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो क्रीमी लॉलीपॉप। क्रीमी लॉलीपॉप को हिंदी में क्रीमी लॉलीपॉप कहते हैं। ये नरम और स्वादिष्ट होता है। ये है क्रीमी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों देखो मिनी लॉलीपॉप। मिनी लॉलीपॉप को हिंदी में मिनी लॉलीपॉप कहते हैं। ये छोटा और प्यारा होता है। ये है मिनी लॉलीपॉप। बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।